हेलो दोस्तों, मैं हूं पुष्कर और स्वागत है आपका ओला वाली वीडियो में। जहां पर आज अपने एक सब्सक्राइबर थे, उन्होंने पहले मेरे को बताया था कि फ्रंट सस्पेंशन में उनके आवाज़ आती है, सीटी की सी आवाज़ आती है। लेकिन जो मैंने पहले वीडियो बनाया था उसमें कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, जो कि आपको बना के भी बताया था मैंने। लेकिन 2-4 दिन पे क्या है कि हमारे 2-4 जनों ने ये स्कूटी ऐसी ही चलाई है कि सस्पेंशन में से थोड़ा सा आवाज़ मेरे को भी लग रहा है कि थोड़ी सी ऐसे सीटी टाइप कोई चीख सी ऐसी आवाज़ आ रही है। तो वही आवाज़ मैं आपके लिए वीडियो बना करके सुनाऊंगा आपको कि फ्रंट सस्पेंशन में आप लोगों की भी ऐसी आवाज़ आती है कि नहीं। तो एक गेमिंग वाले अपने भाई साहब हैं, उनका चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा पिछले वीडियो में जो कि मैंने बोला था। तो उसी आवाज़ को आप सुनेंगे आज। तो अब मैं दबाऊंगा इसको, अब आवाज़ सुनना आप। ये देखिए, अलग ही आवाज़ आ रही है, बिल्कुल ही सीटी की सी। तो थोड़ी बहुत ऐसे कभी कभी आती है, नहीं तो ऐसे आती है। और वो देखिए क्या नज़ारा है। दारू पीने के बाद तो सब हीरो हो जाते हैं रील बनाने के लिए। ये देखिए क्या मस्त नज़ारा है, ये देखिए भाईचारा चरम पर है, शानदार। और अपन आते हैं अपने वीडियो पर। तो आपने देखा कैसी फ्रंट सस्पेंशन पे से ऐसी आवाज़ आ रही है अलग टाइप सी, जो कि पहले नहीं आ रही थी बिल्कुल भी। और मेरे को ऐसा लगता है जो इसकी घिसावट है वो ऐसी ही हो रही है और इसी की वजह से ये आवाज़ आ रही है। तो थोड़ा सा इस चीज़ को अगर आपके दिमाग में ठीक ठाक रहता है तो ठीक है, नहीं तो अगर नहीं रहती है तो आप चेंज करा सकते हैं। और ओला वाली वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं, प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आपके लिए मैं रोज़ वीडियो डाल रहा हूँ, रोज़ वीडियो डल रही है आपके लिए। आपकी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ऐसी वीडियोज़ के लिए चैनल पे बने रहें, सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं।